आज हमारे पास एक गाड़ी आई है जिसमें फ्रंट साइड नॉइज़ की कंप्लेंट है और हमने रोड टेस्ट करने के बाद हमें ये पता चला है कि सॉकर में जब गड्ढे में जाती है गाड़ी तो साउंड आती है कट कट की। उसमें हम सॉकर चेक करेंगे, सॉकर कैसा है हमारा, किस पोजीशन में है, उसके माउंट बूस्ट कैसे हैं वो चेक करेंगे और माउंट बूस्ट चेंज करेंगे। ये हम आज सॉकर माउंट बूस्ट डालने वाले हैं। सॉकर माउंट बूस्ट पहले सबसे पहले हमें सॉकर कूलर, इसे हम सॉकर कूलर कहते हैं। ये हमारा सॉकर कूलर है, ये हमारी 20.9 की। ये पहले टाइट करेंगे और ये 19 की गोटी से हम खोलेंगे। ये हम माउंट बूस्ट इसे हम चेक करेंगे। पहले सॉकर बी का कैसा है, दबा के चेक करेंगे। ये हमारा ठीक कंडीशन में है। और इसको लगाएंगे। ये हमारा नया माउंट बूस्ट है, ये 420 रुपये का हमारा माउंट बूस्ट है। हाँ जी, और भैया ये पहले बूस्ट लगाएंगे हम, सॉकर बूस्ट। खुद पे काम कर यार थोड़ा। मेरी गाड़ी में वाइस चेक कर देगा। ये हमारा ग्रीस है, ग्रीस लगाएंगे चारों तरफ। ये वो सर काला वाला क्या होता है? कौन सा? ये वाला वाशर, बेरिंग है, बेरिंग है। प्लास्टिक बेरिंग है, प्लास्टिक की बेरिंग है। इसके ऊपर हम ये नई पैकिंग लगाएंगे। ये लूज कर लिया हमने सॉकर कूलर और इसके बाद टाइट करेंगे हम, पूरे में फाइनल टाइट करेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।